नेक्स्ट टर्न इज़ योर साइंस टर्न. ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल योर स्टूडेंट्स टेक आउट योर बुक एंड चैप्टर 4 मैटर एंड इट्स स्टेट्स. ओके सो इन प्रीवियस वीडियो वी हैव डिस्कस्ड ऑलरेडी मैटर एंड इट्स प्रॉपर्टी स्टेट्स ऑफ मैटर. ओके सो टुडे वी हैव डिस्कस चेंजेस इन स्टेट्स एंड सॉल्युबिलिटी. ऑलराइट नाउ स्टूडेंट टुडे वी हैव डिस्कस सॉलिड लिक्विड्स गैस. ओके सॉलिड्स सॉलिड्स इट्स लाइक अ फिक्स्ड शेप. ओके हैव अ फिक्स्ड शेप. ओके सॉलिड्स लिक्विड्स हैव नो फिक्स्ड शेप. दे टेक अ शेप ऑफ द कंटेनर. ओके एंड गैसेस हैव नो फिक्स्ड शेप एंड हियर हैव अ फिक्स्ड वॉल्यूम. ओके फिक्स्ड वॉल्यूम हैव नो फिक्स्ड वॉल्यूम. ऑलराइट देयर इज सम डिफरेंट. मोस्ट सॉलिड्स कैन नॉट चेंज शेप इजली. सॉलिड्स लिक्विड कैन फ्लो फ्रॉम हाई टू लो प्लेस and gases can spread about in all direction. Okay, next is molecules are closely packed. Now molecules are less closely packed. Molecules are loosely arranged. Okay, human class solids like a ice. Okay, liquids. Okay, like a water, like a milk. Okay, gases like a different gas type. Okay, gas human methane gas, carbon dioxide, different gases. Okay, oxygen. Right, students. Solids have fixed shape. Okay, fixed volume. And solids cannot change shape easily. Okay, जो है वो क्या करता है solids जो है आसानी से जो है shape जो है change नहीं कर पाता. Alright, and molecules are closely packed. छोटे छोटे जो molecules होते हैं tiny ना. States of matter can be interchanged. Next is states of matter can be interchanged. You mean solids can turn to liquid and liquids can be changed to gases easily by making changes in the temperature. Okay, you can see the change in state by watching water kept at different temperature. Here is class activity 4. Okay, leave a few ice cubes in a glass. Here is one glass class and here is a more ice cubes here. Okay, if we have put here some ice in the glass, so you have to observe what happens to them after some time. You will find that the solid state has changed to a liquid. Now place this liquid in a kettle and heat it. Okay, so you will see steam, which is the gases from the water. If you cool this steam, it will change back to लिक्विड. यू मीन आपको पता ही है क्या होता है कि जब आप फ्रिज में देखते हो रेफ्रिजरेटर में अपने क्या देखते हो वहाँ पे जब आप आइस रखते हो कि जब ऊपर आइस हो जाती है ठीक है तो वहाँ से वेपर भी होता है ना. तो यू मीन लिक्विड ओके लिक्विड गैस सॉलिड. ओके नाउ सॉलिबिलिटी द लिक्विड स्टेट ऑफ मैटर हैज़ द एबिलिटी टू डिजॉल्व अदर सब्सटेंसेज इन इट बिकॉज द मॉलिक्यूल्स हैव सम गैप्स बिटवीन दैम. मॉलिक्यूल्स ऑफ अदर सब्सटेंसेज दैट आर एडेड टू द लिक्विड occupy the space between the molecules of the liquid to form a new liquid which is called a solution. Alright, the substance that dissolve in the liquid is called a solute and the liquid is with the solute dissolved is called a solvent. Alright, so you have to underline this this line class. The substance that is dissolved in a liquid is called a solute. Okay, substance that dissolves in the liquid is called a solute. Okay, and the liquid is with the solute dissolves is called a solvent. So you have to underline this line class. Okay, if we evaporate the solvent, the solute will be left behind in the container. Okay, here is class activity 5. So you have to read this activity 5. Next, students, solubility of liquid. Just like solids, gases also dissolve in water and occupy the gaps in it. Okay, so now here is activity 6 class. So you have to read this also. Okay, and physical and chemical changes. You mean materials around us keep on changing. Okay, sometimes only the states of the material change, but the molecule do not change. Okay, you mean material around us keep on changing. Sometimes only the states of material change, but the molecule do not. Molecules are changing. Okay, if you chop a कैरेट इफ़ यू चॉप अ कैरेट अगर आप क्या करते हो कैरेट को काटते हो द मेटेरियल टेस्ट कलर. ओके टेस्ट कलर स्मेल डज नॉट चेंज. ओके उसका जो टेस्ट होता है उसका जो कलर होता है वो कभी चेंज नहीं होता. ऑनली द शेप चेंजेस और उसकी जो केवल हम क्या शेप चेंज कर सकते हैं. ऑलराइट दिस चेंज इज कॉल्ड अ फिजिकल चेंज. तो इसको जो हम क्या बोलते हैं फिजिकल चेंज. ऑलराइट सो सम एग्जांपल फिजिकल चेंज आर मेल्टिंग ऑफ आइस बॉइलिंग ऑफ वाटर ब्रेकिंग ऑफ ग्लास एक्सेट्रा. ओके सो दिस यू हैव टू अंडरलाइन दिस लाइन क्लास. सम एग्जाम्पल फिजिकल चेंज आर मेल्टिंग ऑफ आइस बॉइलिंग ऑफ वाटर ब्रेकिंग ऑफ ग्लास एक्सेट्रा. और सम चेंजेस लाइक
बर्निंग ऑफ पेपर एंड वुड और कुकिंग ऑफ एन एग आर चेंज इन विच द मॉलिक्यूल प्रेजेंट दैम आर डिफरेंट फ्रॉम द वन बिफोर द चेंज अक्योर्ड पीपल बर्न द प्रोड्यूस टू न्यू थिंग्स एश एंड स्मोक सच चेंजेस इन मैटर आर कॉल्ड केमिकल चेंजेस ओके सच चेंजेस इन मैटर आर कॉल्ड केमिकल सच चेंजेस कैन नॉट बी रिवर्स एंड आर परमानेंट इज द बर्निंग ऑफ अ कैंडल फिजिकल और केमिकल चेंजेस सो यू हैव टू राइट दे हियर ओके इज दिस अ फिजिकल चेंजेस एंड केमिकल चेंजेस ओके सो यू हैव टू राइट फिजिकल एंड और केमिकल ओके नाउ हियर क्लास की टर्म्स मैटर एनीथिंग दैट हैज वेट एंड ऑक्यूपाई स्पेस मॉलिक्यूल्स द टाइनी पार्टिकल्स दैट मैटर इज मेड अप फ्रॉम आर कॉल्ड मॉलिक्यूल्स ओके वॉल्यूम द स्पेस ऑक्यूपाइड बाय एन ऑब्जेक्ट सॉलिड द सब्सटेंस दैट डिसॉल्व इन द लिक्विड सॉल्यूशन द लिक्विड ऑब्टेन वाटर सॉलिड डिसॉल्व इन अ सॉल्वेंट सॉल्वेंट द लिक्विड इन विच अ सॉलिड डिसॉल्व ओके केमिकल चेंज अ परमानेंट चेंज इन विच अ न्यू सब्सटेंस फॉर्म्ड फिजिकल चेंज अ टेम्परेरी चेंज इन विच नो न्यू सब्सटेंस आर फॉर्म्ड नाउ इन अ क्लास दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट ओके ऑल थिंग दैट ऑक्यूपाई स्पेस एंड हैव वेट आर कॉल्ड मैटर ओके सो यू हैव टू अंडरलाइन दिस लाइन ऑल्सो मैटर इज मेड ऑफ स्मॉल पार्टिकल कॉल्ड मॉलिक्यूल्स मैटर कैन एग्जिस्ट थ्री स्टेट्स विच थ्री स्टेट क्लास सॉलिड लिक्विड एंड गैस ओके एज यू नो सॉलिड लिक्विड एंड गैस ऑल स्टेट्स ऑफ मैटर कैन बी इंटरचेंज सॉलिड डिजॉल्व इन लिक्विड टू फॉर्म अ सॉल्यूशन मैटर कैन चेंज इट टू वे समटाइम्स द चेंज आर ओनली इन स्टेट और साइज एंड आर कॉल्ड फिजिकल चेंज एग्जाम्पल कटिंग अ रोप ओके इफ न्यू सब्सटेंस आर फॉर्म्ड एंड देयर इज चेंज इन द मॉलिक्यूल इट इज कॉल्ड अ केमिकल चेंज ओके एग्जाम्पल बर्निंग ऑफ वुड So here is mind map class and your students have drawn this map I know okay now student today's assignment is multiple choice question so this question you have to choice a question answer and all matter is made up dust air and molecules so all matter made up molecules okay the three states of matter are solid liquids and gas grain gas gum so three state matter solid liquid and gas all right so you have to tick the right correct and correct and fill in the blanks also okay so you have to do multiple choice question and fill in the blanks this is your today assignment all right class okay thank you and have a nice day